हूँ इरशाद राही। दुआ और उम्मीद यही है कि आप जहाँ कहीं भी होंगे आपकी ज़िंदगी मज़े, सुकून और खैरियत के साथ गुजर रही होगी। जैसा कि आप जानते हैं कि रूबरू एक प्रोग्राम लेकर आ रहा है साहित्य के फनकार। जी हाँ, बहुत जल्द आप इसे स्क्रीन पर देखेंगे, तो जुड़िए हमारे साथ। जो लोग भी कविताएं लिखते हैं, गज़लें लिखते हैं, नज़्म लिखते हैं, गीत लिखते हैं, मुक्तक लिखते हैं या कहानियाँ लिखते हैं, वो भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हम उनको एक बड़ा मंच देने जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया। मैं स्वप्निल श्रीवास्तव रायबरेली से इरशाद सर का धन्यवाद देता हूं, जिन्होंने रूबरू फाउंडेशन की तरफ से इस बेयरफुट स्टूडियो में मुझे मौका दिया और कई नवयुवाओं को मौका अक्सर देते रहते हैं। मैं आता हूं अपनी कविता की तरफ। उससे पहले 2 लाइनें पेश करता हूं कि हमारी मिसाले मोहब्बत इस जमाने के लिए चिट्ठी हो जाए। हमारी मिसाले मोहब्बत इस जमाने के लिए चिट्ठी हो जाए, ताउम्र जवानी से बुढ़ापे तक साथ रहे हम और साथ ही मिट्टी हो जाए। अब आता हूं मैं अपनी कविता की तरफ, जिसका शीर्षक है कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। आंखें टकराई थी, थोड़ा शर्माई थी, थोड़ा सा इतरा के अपना लहजा नरमाई थी। आंखें टकराई थी, थोड़ा शर्माई थी, थोड़ा सा इतरा के अपना लहजा नरमाई थी। ख्वाब भी सजाए थे, अरमान भी सजाए थे, तो कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। मेरी जिंदगी में खुशियों की बहार आई थी, कुछ नई ख्वाहिशों की बाढ़ आई थी, और तुमसे मिलकर ही सीखा था मोहब्बत क्या है, तो कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। बहुत खुश था, बहुत मस्त था, तुम्हारे लिए सदाबहार था। आलिंगन में लेने को दिल तुम्हें कब से बेकरार था, तब तुम्हें नहीं दिखा मेरा प्यार, मुझे नजरअंदाज किया था, तो कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। तुमने मेरी वफाएं छीनी, ख्वाहिशें छीनी, तुमने नहीं समझी मेरी वफाएं अपने घमंड में चूर थी। किसी रकीब के बहकावे की तुम्हारी आंखों में धूर थी, और तुमने ही मुझे इनाम में एकांतवास परोसा था, तो कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। तुमने दफन कर दिया मेरे अरमानों को, मेरी ख्वाहिशों को, पैदा कर दिया इश्क के विरुद्ध नई रंजिशों को, और तुम्हारी ही वजह से आज मोहब्बत से नफरत कर बैठा हूं, तो कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। तुमने मेरी खुशियां छीनी, रातें छीनी, मेरी नींदें हराम की थी। अश्कों से लहू, हृदय से क्रंदन तुमने मेरे नाम की थी, और तुमने ही मुझे जिंदा लाश बनाकर छोड़ा था, तो कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। आज विरह की दुनिया का राजा बना बैठा हूं, इस तन्हा वीरान बेड़ियों से मैं बंधा बैठा हूं, और तुम ही हो जिसने उपहारे मौत दिया था, तो कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। मैं अपनी कल्पनाओं में जीने वाला स्वप्निल था, मैं अपनी कल्पनाओं में जीने वाला स्वप्निल था। तुम्हारे साथ देखा मेरा हर ख्वाब आज धूमिल था, और तुमने ही मोहमाया से अलग करके मुझे विरक्ति कर दिया। अब तुम ही बताओ कैसे भूल जाऊं पहली मोहब्बत। कुछ लाइनें मैंने माँ पे लिखी हैं, अपने लफ्जों में माँ और बेटे का तालमेल मैंने बयां किया है। अच्छा लगे तो हौसला अफजाई चाहूंगा कि तस्वीर भगवान की भी तब उसे साक्षात दिखी थी, तस्वीर भगवान की भी तब उसे साक्षात दिखी थी, जब गर्भ ठहरने की खबर एक माँ को मिली थी। मन में चल रही ख्वाहिशों को जाहिर नहीं कर सकती थी, खुशियों से ज्यादा उसके लिए घर की मर्यादाएं श्रेष्ठ थी, और 9 महीने कैसे बीत जाता है उसे पता भी नहीं चलता। कोख में बच्चा, भीषण दर्द, फिर भी किसी माँ को नहीं खलता। पति परिवार रिश्ते नाते वो सब भूल जाती है, जब पहली बार उसकी गोद में औलाद आती है। वो कर लेती है खुद को व्यस्त बच्चे के लालन पालन में, बच्चे का टिफिन पढ़ाई सब करती है आनन फानन में। समय बीत जाता है बच्चे का भविष्य संवारने में, उसे बड़ा करने में, उसकी हर गलती को सुधारने में। वो बच्चे की परवरिश में खुद का श्रृंगार भूल जाती है, कभी पीठ दर्द तो कभी बदन दर्द से झूल जाती है। हर विपदाएं सहकर भी बच्चे को महफूज रखती है वो, खुद सो जाती है भूखी लेकिन बच्चे को नहीं रखती है वो। समय की नाइंसाफी मुकद्दर की चोट तब प्रहार करती है, जब बच्चे की गंदी आदतें माँ की परवरिश का तिरस्कार करती है।
बच्चा बड़ा हो जाता है, तरक्की को छूने लगता है, तब धीरे धीरे वो माँ के परिश्रम को भूलने लगता है। संघर्षों का दौर समय की व्यस्तता माँ से दूर कर देता है और उसकी परवरिश पर भी प्रश्न चिन्ह अंकित कर देता है। बैसाखी बननी थी जिसे बुढ़ापे की वो आज ऐठ बैठता है, नकार कर अपनी माँ को प्रेमिका के आगे घुटने टेक बैठता है। और बेटा माँ के संस्कारों का ऋण इस तरह चुकाता है, जब लगने लगे बोझ तो उसे वृद्धाश्रम छोड़ाता है और तब दम तोड़ देती है माँ की ममता उसका प्यार, जब बच्चे की फटकार से माँ के अश्कों से लहू उतर आता है। भेज देता है विदेश से पत्र वो अपनी निजी समस्याओं का, माँ मर भी जाए तो बेटा कांधा तक देने नहीं आता है। झुर्रियां पड़ जाती हैं, कमर झुक जाती हैं, जिसका भविष्य बनाने में वो बेटा बुढ़ापे में भी एक बार झांकने नहीं आता है। और परवरिश का गणित सारा तब शून्य हो जाता है जब बेटे के दिलो दिमाग पर अहंकार मंडराता है। घमंड में चूर वो अपनी दौलत पर फूले नहीं समाता है। माँ के त्याग तपस्या परिश्रम को पल भर में भूल जाता है। नहीं रखता याद कि कितनी कठिनाइयों से उसे माँ ने जना था, भ्रूण हत्या से बचाकर सबसे लड़कर उसे जन्मा था। माँ के माथे का पसीना हर परेशानी बयां कर देती है और बहू यदि कुलक्षणी निकल जाए तो माँ की दुर्दशा कर देती है। इस पे 2 लाइन मैंने और लिखी थी कि जब बच्चा पैदा होता है तो माँ सबसे ज्यादा खुश रहती है। उस पर है 2 लाइनें कि जिसके चेहरे पर खुशी के ठिकाने तक नहीं थे बचपन में, जिसके चेहरे पर खुशी के ठिकाने तक नहीं थे बचपन में, 100 साल जीने वाली माँ आज मौत मांग रही है बचपन में। 100 साल जीने वाली माँ आज मौत मांग रही है। धन्यवाद।